माय गॉड, यहाँ पे देखो कितनी सारी गाड़ियाँ गिर चुकी हैं गड्ढे में। वाओ, ये देखो गड्ढे में कितनी सारी गाड़ियाँ पड़ी हुई हैं। ये देखो, ओ माय गॉड, ये देखो ये क्या हो गया है। ओ नो, ओ ये क्या है। अरे ये तो स्पाइडरमैन है। अरे इधर भी देखो, ये भी स्पाइडरमैन है। ये एवेंजर है, यहाँ क्या कर रहे हैं। वाओ, ये देखो यहाँ ट्रक आया है इसको बचाने के लिए। वाओ, टिम टिम भी है। कितनी सारी गाड़ियाँ हो चुकी हैं यहाँ पे। वाओ, ये देखो कौन बचाने आया है इन सब गाड़ियों को। ओ जेसीबी भी भाई यहाँ पे आ चुकी है इन गाड़ियों को बचाने के लिए। ये देखो अब ये जेसीबी सबको निकालेगी, तो चलो निकालते हैं। ओ यहाँ तो जंगली जानवर भी आ चुके हैं। ये देखो जंगली जानवर। वाओ, ये देखो बहुत सारे जंगली जानवर यहाँ पे आ चुके हैं। ये देखो यहाँ तो स्पाइडरमैन बैठा हुआ है। ये देखो, चलो स्पाइडरमैन सारी गाड़ियाँ निकलवाओ बाहर तुम। ये देखो स्पाइडरमैन इस ट्रक में बैठ गया है। वाओ, ये देखो स्पाइडरमैन के बैठते देखो क्या बचाने लगा। ओ तुम एवेंजर, तुम इस पे बैठ जाओ। वाओ, चलो स्टार्ट करते हैं, निकालते हैं पहले ट्रेन को। ये देखो सबसे पहले ट्रेन को निकालेंगे। ये देखो, तो चलो बन चुकी है ट्रेन। ये देखो ये तो ऊपर जा रही है। वाह, ये देखो, वाह, चलो धिचकियों। वाह, ये देखो निकल रही है धीरे धीरे। ये देखो, वाह, ये देखो, वाह वाह, ये देखो धीरे से निकल गई है। ये देखो रेल बाहर आ चुकी है। ये देखो रेलगाड़ी को निकाल लिया गया है गाइस। ये देखो, वाह, वेरी नाइस। ये देखो स्पाइडरमैन ने बचा लिया है इसको। वाह, कितना प्यारा काम है। चलो इसको यहाँ पे लेकर चलते हैं। ये देखो स्पाइडरमैन ने इसको बचाया है। चलो ये देखो निकल गई है। ओ चलो दूसरी गाड़ियाँ भी निकालते हैं। अब निकालेंगे एवेंजर। ये देखो कैप्टन अमेरिका तुम यहाँ जाओ। चलो ये गाड़ी तुम निकालो। वाह, चलो। ओ ये देखो अब आ गया है कैप्टन अमेरिका निकालेगा इस वाली गाड़ी को। ये देखो ये भी पड़ी है इसमें। चलो कैप्टन अमेरिका बढ़ाओ गाड़ी आगे और निकालो उसको। वाह, ये देखो, वाह, ये देखो। अरे यार कहाँ चली गई गाड़ी। ये देखो कैप्टन अमेरिका ने इसको निकाल दिया है। ये देखो बहुत अच्छी तरीके से। चलो इसको आगे बढ़ाओ, दूसरी गाड़ी निकालें। वाह, ये देखो कैप्टन अमेरिका ने कैसे इसको निकाल दिया। ये देखो इसको भी यहाँ लगा देते हैं। वाह, ट्रैक्टर भी यहाँ पे निकलने वाला है। ये देखो इसमें बांध दिया गया है। ये देखो कैप्टन अमेरिका अब निकालेगा ट्रैक्टर को। ये देखो गाइस, ये देखो जा रहा है कैप्टन अमेरिका इसको लेकर। ये देखो ट्रैक्टर इतने पे रुका हुआ है और यहाँ पे कैप्टन अमेरिका है। ये देखो पूरी गाड़ी फंस गई थी। ये देखो निकल गया है आराम से। वाह, ये देखो ट्रैक्टर भी निकल गया है। वाह, ट्रैक्टर बाहर आ गया है। देखो कितना प्यारा लग रहा है। अब इस ट्रैक्टर पे रखेंगे ये वाली सारी गाड़ियाँ। तो चलो सबसे पहले निकालते हैं इस वाली को। ये देखो ये वाली गाड़ी निकाल के रखते हैं। वाह, ये देखो एक ही आ पाई है इस पे। ओह वाह, एक और रखना पड़ेगा इसके ऊपर। ये देखो एक गाड़ी यहाँ पे रख देते हैं, ऐसे रखेंगे। ओह वाह, ये देखो इसको भी रखेंगे। ये वाली गाड़ी कितनी प्यारी है। ये देखो इसको भी यहाँ पे रख लेंगे। ये देखो गाइस, 2 हो गई हैं। ये देखो और 2 निकल चुकी हैं। चलो ट्रैक्टर लेकर चलते हैं। ये देखो कितना प्यारा है। वाह, इसने तो बचा लिया ट्रैक्टर ने। चलो यहाँ पे लगा देते हैं। उसके बाद लेकर आते हैं ये वाला ट्रक। तो तुम बेटा यहाँ पे खड़े हो जाओ, तुम यहीं रहो। स्पाइडरमैन तुम यहाँ खड़े हो जाओ वरना चोट लग जाएगी। वाह, ये वाला ट्रक लेकर चलते हैं वापस से। ये देखो ट्रक जा रहा है वापस से दूसरी गाड़ियाँ लेने। तो चलो निकाल लेते हैं बाकी गाड़ियाँ। ये देखो यहाँ पे है 1 2 3। ये देखो बस को रख लेते हैं, बस को निकाल लिया है। ओ ये देखो और भी हैं। वाह, वेरी नाइस। ये देखो बहुत ही अच्छी वाली है। ये देखो 3 हो गई हैं। वाह, ये देखो एक और बस है। वाह, कितनी प्यारी बस है ये वाली। देखो इसमें तो बने हैं मोटू पतलू। ये देखो इसको भी इसमें रख लेते हैं। वाह, ये देखो हो गया। ओह वाह, एक और रख लेते हैं ये वाली ब्लैक वाली कितनी प्यारी लग रही है। वाह, तो चलो इसको डाल के आते हैं। वाह, उसमें बचे हैं 4 कार। ये देखो बस लेकर जा रही हैं वे। ये देखो ट्रक भी निकल गया है। वाह, अरे एक कार गिर गई, इसको उठा के रख लेते हैं इसमें, अब नहीं गिरेगी। चलो ये देखो स्पाइडरमैन, थैंक यू स्पाइडरमैन, तुमने इनको बचा लिया, थैंक यू। चलो
अब जाएंगे कैप्टन अमेरिका बचाने। चलो कैप्टन अमेरिका, चलो चलो। ये देखो कैप्टन अमेरिका चलेगा। वाह वेरी नाइस कैप्टन अमेरिका, थैंक यू। वाह ये देखो कैप्टन अमेरिका आ गया है। अब ये वाली गाड़ियाँ बचाएगा कैप्टन अमेरिका। ये देखो कैप्टन अमेरिका तुम यहाँ खड़े हो जाओ। ये देखो कैप्टन अमेरिका यहाँ खड़े हो जाओ। ये देखो कैप्टन अमेरिका। वाह ये देखो ट्रक यहाँ पे लग गया है। एक गाड़ी रखते हैं ये वाली, ओ ये वाली इसको भी रखते हैं। ये देखो कितनी प्यारी कार है, इसको भी रख लेते हैं यहाँ पे। और ये देखो एक ये भी कार है ब्लैक वाली, इसको भी यहीं रख लेते हैं। ये देखो कैप्टन अमेरिका की ट्रक भर चुकी है। और ये एक रख लेते हैं ये वाली, ये देखो कितनी प्यारी है। ये देखो वाह वेरी डेंजरस, थैंक यू थैंक यू। ये देखो ओ नो, ये देखो कितनी सारी कार हो गई हैं। ये देखो कहीं गिर न जाएं। चलो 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 लेकर चलते हैं इनको। ओ ये देखो आ गया है। वाह थैंक यू स्पाइडरमैन, थैंक यू कैप्टन अमेरिका। देखो बचाने के लिए, चलो और निकालते हैं। ये देखो टिम इनको बचाने के लिए आ गया है। ये देखो बाकी कार इसमें रख लेते हैं टिम के पास। ये देखो इस बस को रखेंगे टिम के ऊपर। ये देखो टिम इसके अंदर चले जाओ। ये देखो टिम के अंदर। ये देखो ओ एक देखो ये भी है, ओ ये भी है। चलो इनको यहाँ रख लेते हैं। ये देखो टिम के ऊपर रखी गई हैं। वाह ये देखो निकल गई सारी गाड़ियाँ। ये देखो थैंक यू स्पाइडरमैन। ये देखो वाह थैंक यू वाह वेरी नाइस, थैंक यू निकालने के लिए। ये देखो सारी गाड़ियाँ निकल चुकी हैं। ये देखो हमारा एवेंजर भी खड़ा है, थैंक यू। ये देखो बाय बाय।